Hello friends, this is Ajaz Sir's Maths Academy and I am Ansar Sir. Today do you know that we have finished the theory portion of chapter number 1 rotational dynamics and today we are going to start numerical questions. I hope ki maine kal jo aapko PDF ek screenshot send kiya tha maine formula ka, I hope aapko wo formula learn ho gaye honge. Theek hai, now in today's lecture we will solve numerical questions. Let us see jitne numerical questions ho jayenge aaj ke lecture mein utne hum kar lenge. And the remaining will be done in the next lecture. Let us start with the first lecture. Time बचाने के लिए मैंने question पहले से board पे लिख दिया है. देखो question क्या कहता है. This is question number 12. Question number 11 तक theory questions पूछे हैं. And theory questions हमने बहुत detail में discuss किए हैं theory इस chapter की. अब वहाँ से उसको solution आपको मिल जाएगा. और वैसे भी derivation मैंने लिखवा के दिया हूँ. फिर देखो question number 12 क्या कहता है. ये numerical question है. Somehow कैसे तो भी An ant is stuck to the rim of a bicycle. Bicycle के rim पर rim यानी ring. This is the bicycle wheel और ये उसका rim होता है. Rim यानी किनारी. Ring. Rim is ring. Bicycle के ये spokes हैं और यहाँ पर एक चींटी चिपक गई इस पर. Ant. Somehow an ant is stuck to the rim of a bicycle. Bicycle के rim पर चिपक गया. और फिर क्या हुआ? The diameter of the bicycle wheel is 1 meter. Diameter 1 meter मतलब radius कितनी होगी? चलो let us write down the given data. Given. Radius is 0.5 meter. Direct लिखते हैं क्योंकि हमें मालूम है diameter is 1 meter. While the bicycle is on the central stand, ये बाजीराव bicycle है. बाजीराव bicycle मालूम है ना? Hero वाली पुरानी. तो उसको main stand पे खड़े कर दिए. Central stand पर. और फिर क्या किए? The wheel is set into rotation और उसका चक्कर को घुमाना start किए. चक्के को घुमाना start करके क्या हुआ? And it attains a frequency of 2 revolutions per second. उसकी frequency कितनी होगी? अपनी textbook में frequency को n से denote किया है. तो initial frequency कितनी थी उसकी? पहले तो चक्का घूम ही नहीं रहा था. तो initial frequency was 0 hertz. And final frequency कितनी होगी? थोड़ी देर का चक्का घूमते-घूमते it attains. Attains यानी achieves. It achieves a frequency of उसकी frequency इतनी प्राप्त कर लेता है वो. कितनी frequency प्राप्त कर लेता है? N2 is equal to 2 revolution per second. Do you know 2 revolution per second को ही 2 hertz भी कह सकते हैं. Number of rotation per second is called frequency hertz, है ना? तो it makes चक्के का rotation हो रहा है वो ant revolution कर रहा है center के. So it attains a frequency of 2 revolution per second in 10 seconds. So time कितना दिया हमको? Time is equal to 10 seconds. Given time is 10 seconds. With uniform angular acceleration, मतलब alpha is constant. Speed is not constant. ठीक है? फिर क्या बोलते हैं? With uniform angular acceleration, उसमें acceleration है मतलब उसकी speed change हो रही है. यहीं से पता चलता है कि उसकी speed बढ़ रही या घट रही. पहले क्या था? It is set into rotation, यानी घुमाना चालू किए और बाद में 2 revolution per second करने लगा. 1 second में 2 चक्कर घूम रहा है चक्का. ठीक है? तो उसकी frequency बढ़ रही है मतलब उसका angular acceleration है, angular velocity बढ़ रही है. Calculate the number of revolution made by the ant in these 10 seconds. 10 सेकंड में नंबर ऑफ रेवोल्यूशन कितने करेगा वो एंट. एंट कैपिटल एन इज द नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस मेड बाय द एंट इन 1 सेकंड. कैपिटल एन का मतलब क्या है? नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस इन 10 सेकंड्स. 10 सेकंड्स में कितने चक्कर घूम लेंगी वो चींटी? 1 सेकंड में कितनी घूमेगी? 2. लेकिन स्पीड कांस्टेंट नहीं है. नहीं तो आप बोलेंगे देखो सर फ्रीक्वेंसी उसकी 2 है ना, इसका मतलब 1 सेकंड में 2 चक्कर घूम रहा तो 10 सेकंड में 20 चक्कर घूम लेगा. गलत हो जाएगा. स्पीड इज नॉट कांस्टेंट, उसमें एक्सेलरेशन है, उसकी वेलोसिटी बढ़ रही है, एंगुलर वेलोसिटी बढ़ रही है, सेम नहीं है. तो इसीलिए यहाँ ऐसा मत सोचना. नाउ सी, अब देखो हम इसमें थोड़ा सोचते हैं. कैलकुलेट द नंबर ऑफ रेवोल्यूशन मेड बाय द एंट इन दीज 10 सेकंड्स and the time taken by it to complete the first revolution. Time taken by it to make the first revolution T1. एक चक्कर, पहला एक चक्कर घूमने के लिए कितना टाइम लगा? ज़्यादा टाइम लगा होगा क्योंकि पहले पहले स्पीड कम थी उसकी. और time taken to complete the last revolution, कितने चक्कर मारा उसने? कितने चक्कर मारा अभी तो मालूम ही नहीं हमको, तो फिर कैसे बताएंगे? चलो सॉल्यूशन. सॉल्यूशन
अब यहाँ पर एक चीज ध्यान दो कि एंगुलर एक्सेलरेशन इज कांस्टेंट, मतलब उन्होंने अल्फा इज कांस्टेंट ऐसा बताया है, अल्फा का नाम ले लिया उन्होंने, इसका मतलब जरूर इसमें अल्फा का फॉर्मूला लग रहा है, ठीक है। और अल्फा का फॉर्मूला क्या है, व्हाट इज एंगुलर एक्सेलरेशन, एंगुलर एक्सेलरेशन इज डिफाइंड एज द रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर वेलोसिटी, हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। सो एंगुलर एक्सेलरेशन इज ओमेगा 2 माइनस ओमेगा 1 डिवाइडेड बाय टी, सीधे सीधे हम ऐसा लिख सकते हैं एंगुलर एक्सेलरेशन का फॉर्मूला, और हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं ओमेगा 2 इज इक्वल टू ओमेगा 1, काइनेमेटिकल इक्वेशन से लिख दो, क्या आपको मालूम है v इज इक्वल टू u प्लस at, फर्स्ट काइनेमेटिकल इक्वेशन लीनियर मोशन में, एंड s इज इक्वल टू ut प्लस हाफ at स्क्वायर होता है, क्या आपको मालूम है v स्क्वायर इज इक्वल टू u स्क्वायर प्लस 2as होता है, ये रोटेशनल लीनियर मोशन में होता है, और रोटेशनल मोशन में v यानी फाइनल वेलोसिटी, सो फाइनल एंगुलर वेलोसिटी इज ओमेगा 2 is equal to omega 1 initial angular, initial linear velocity u, this is initial angular velocity, where a is linear acceleration, alpha is angular acceleration, and time is never linear or angular, time is time, straight. s yani linear displacement, theta yani angular displacement, u yani initial velocity, omega 1 yani initial angular velocity, t plus half, a is linear acceleration, alpha is angular acceleration, time square. Third one, v square yani फाइनल एंगुलर वेलोसिटी का, v स्क्वायर इज फाइनल लीनियर वेलोसिटी, ओमेगा 2 इज फाइनल एंगुलर वेलोसिटी इज इक्वल टू u स्क्वायर इज u यानी इनिशियल लीनियर वेलोसिटी, ओमेगा 1 इज इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी प्लस 2 a की जगह अल्फा और s की जगह थीटा, s यानी लीनियर डिस्प्लेसमेंट, थीटा इज एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, ये मैंने आपको फॉर्मूले याद करने के लिए दिया था, उसमें ये तो आप फॉर्मूले 11 में पढ़ चुके हो और इससे पहले भी आप बचपन में पढ़ चुके हो, इसी के बेसिस पर ये रोटेशनल मोशन के फॉर्मूले बन जाते हैं, तो हम चाहे तो ये फॉर्मूला बोल के फर्स्ट काइनेमेटिकल इक्वेशन बन जाता है, देखो कैसा होगा, अल्फा इंटू टी इज इक्वल टू क्या बचेगा, ओमेगा 2 माइनस ओमेगा 1, ये डी टी को मैंने टी लिख दिया, ठीक है, अच्छा लगेगा थोड़ा दिखने में, फिर क्या हो जाएगा, तो अब इसको ओमेगा 1 को इधर बुला लेते हैं, तो दिस विल बिकम ओमेगा 1 प्लस अल्फा टी इज इक्वल टू ओमेगा 2, ठीक है, मतलब क्या हुआ, ओमेगा 2 इज इक्वल टू ओमेगा 1 प्लस अल्फा इंटू टी, ओमेगा 2 कितना है, फाइनल एंगुलर वेलोसिटी कितनी है, तो अब याद करो उस दिन को जिस दिन मैंने आपको पढ़ाया था कि ओमेगा इज इक्वल टू 2 पाई एन होता है, एन यानी फ्रीक्वेंसी, या ओमेगा इज इक्वल टू 2 पाई बाय टी होता है, ये पढ़ाया था मैंने, टी यानी टाइम पीरियड, एन यानी फ्रीक्वेंसी, देखो फॉर्मूले याद है तो न्यूमेरिकल सॉल्व करना कोई बड़ी बात नहीं है, फॉर्मूले याद होना जरूरी है, ओमेगा यानी एंगुलर वेलोसिटी, 2 पाई इंटू एन, एन यानी फ्रीक्वेंसी, अपन 11 स्टैंडर्ड में इसको 2 पाई एफ लिखते थे, लेकिन हमारी टेक्स्ट बुक ने इसको एन से डिनोट किया, तो वी विल ऑल्सो हैव टू डिनोट इट बाय एन, ओमेगा इज इक्वल टू 2 पाई एन, ये फॉर्मूला है, ठीक है, इसका प्रूफ अलग से आप मुझसे पूछ लेना कि सर ये कहाँ से आया फॉर्मूला हमको बता दो, तो मैं छोटे बोर्ड पे सॉल्व करके आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है। फॉर्मूला क्या है, ओमेगा इज इक्वल टू 2 पाई एन, यहाँ पर क्या लिखेंगे हम, तो अच्छा इनिशियल एन वन कितना है, तो ओमेगा 1 का मतलब क्या होगा, 2 पाई एन 1, तो 2 पाई इंटू 0 यानी 0, फाइनल ओमेगा 2 यानी क्या है, 2 पाई एन 2 यानी 2 पाई इंटू एन 2 कितना है, फाइनल फ्रीक्वेंसी 2, सो दिस इज 2, अब ये क्या हो जाएगा 2 इंटू 2 4 पाई, और एंगुलर वेलोसिटी का ऐसा यूनिट रहता है रेडियन पर सेकंड, दिस इज ऑल्सो 0 रेडियन पर सेकंड, मुझे मालूम है आपको सब कुछ आ रहा है, ये भूल गए होंगे आप 11 का 2 पाई एन कहाँ से आ रहा, पूछ लेना अलग से, मैं आपको व्हाट्सएप पे छोटा सा वीडियो बना लूंगा छोटे बोर्ड पर सॉल्व करके और आपको भेज दूंगा, ये फॉर्मूला कहाँ से आया है पूछना है तो, ठीक है। नाउ ओमेगा 2 की जगह कितना लिखूं मैं, फिर ओमेगा 2 की जगह 4 पाई, ओमेगा 1 की जगह 0 प्लस अल्फा हमको फाइंड करना है इनटू टाइम, कितने टाइम में ये चक्कर मारा, 2 रेवोल्यूशन पर सेकंड की फ्रीक्वेंसी कब हुई, इन 10 सेकंड्स, ये देखो टाइम 10 सेकंड्स बाद दिया हुआ है, अपन ने भी लिखे कहां लिखे, ये टाइम इज 10 सेकंड्स, सो हियर इट विल बी 10, तो ये क्या हुआ, 4 पाई इज इक्वल टू अल्फा इनटू 10, तो अल्फा इज इक्वल टू क्या हुआ, 4 पाई बाय 10, तो अल्फा इज इक्वल टू का 0.4 पाई,
रेडियन पर सेकंड स्क्वायर। आप बोलेंगे सर ये क्यों फाइंड किए, ये तो पूछा ही नहीं, तो पूछा ही नहीं, अल्फा तो वही पूछा ही नहीं है। लेकिन अल्फा के बगैर आगे कहानी कहानी नहीं बढ़ सकती ना, इसीलिए अल्फा फाइंड करना हमारे लिए जरूरी है। देखो मैं समझाता हूँ अल्फा क्यों फाइंड किए, क्या क्या जरूरत थी, क्या मजबूरी थी कि हमने अल्फा फाइंड किए। अब हमको क्या फाइंड कर, हमको क्या कहा है, कैलकुलेट द नंबर ऑफ रेवोल्यूशन मेड बाय द एंट इन 10 सेकंड। 10 सेकंड में कितने चक्कर घूम लिया होगा, जब ये चक्कर घूम रहा है 10 सेकंड में तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हो रहा है इसका, गोल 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 घूमते सब एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। और 10 सेकंड तक ये घूमते रहा तो 10 सेकंड में कुछ ना कुछ एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हो गया होगा उसका, तो वो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हम थीटा, इसको फॉर्मूला यूज कर सकते हैं हम, ठीक है। क्यों ये वाला यूज कर रहे हैं, ये फॉर्मूला में हमारे पास ओमेगा 1 है, अल्फा हमने ला लिए, टाइम हमको दिया हुआ है, तो ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं हम। ये वाला यूज क्यों नहीं कर रहे, ये कर सकते कि हम, यस हम ये वाला भी यूज कर सकते हैं। देखो ओमेगा 2 है हमारे पास, ओमेगा 1 भी है 0, अल्फा भी है, थीटा हम फाइंड करेंगे, तो चाहे थर्ड वाला इक्वेशन लगाओ चाहे सेकंड वाला लगाओ, दोनों से हमको थीटा मिल सकता है। लेकिन सेकंड वाला इक्वेशन लगाने से फायदा ये है कि थीटा डायरेक्ट मिल रहा है, थीटा का फॉर्मूला बन के मिल रहा है रेडीमेड, तो इसीलिए हम क्या करेंगे, वी विल यूज द फॉर्मूला फॉर थीटा डायरेक्टली। तो क्या फॉर्मूला है, थोड़ा ये ध्यान रखिएगा, तो मैंने कहां कहां क्या क्या सॉल्व किया, दिस इज, अब यहां पर सॉल्व करते हैं। यहाँ पर थीटा इज इक्वल टू ओमेगा 1 प्लस क्या है वो, ओमेगा 1 टी एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर। ये है सेकंड काइनेमेटिकल इक्वेशन, रोटेशनल मोशन या सर्कुलर मोशन। यहाँ पर थीटा इज इक्वल टू ओमेगा 1 कितना है 0 इंटू टाइम कितना है 10 सेकंड्स प्लस हाफ इंटू अल्फा कितना आया 0.4 पाई इंटू टी स्क्वायर यानी 10 का स्क्वायर, तो दिस विल बिकम थीटा इज इक्वल टू 0 इंटू 10 0 प्लस हाफ इंटू 0.4 पाई इंटू 100। तो ये क्या हो गया, थीटा इज इक्वल टू ये 0 तो हट गया, हाफ इंटू 0.4 इंटू 100 यानी 40 पाई, इसे 0.4 इंटू 100 यानी 40 पाई, और ये 2 से डिवाइड, तो थीटा इज इक्वल टू कितना हो जाएगा 40 बाई 2 यानी 20 पाई रेडियन पर, सॉरी एंगल इज ओनली रेडियन, इतने रेडियन का एंगल घुमा, ऐसा यूनिट, यू नो एंगल का ऐसा यूनिट रेडियन है, कितना एंगल चला 20 पाई रेडियन, कितने डिग्री कितना एंगल घुमा, कितने रेडियन घुमा 20 पाई। अब 10 सेकंड में ये 20 पाई घुमा, एक सेकंड में कितने, एक चक्कर में कितने पाई घूमता है, एक चक्कर जब कंप्लीट करे तो कितने पाई घूमता है 2 पाई, एक चक्कर घूमने का एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कितना होता है 2 पाई, जब एक चक्कर में 2 पाई होता है तो 20 पाई में कितना चक्कर घुमा होगा 10 चक्कर, वेरी गुड। एन इज इक्वल टू सॉरी थीटा इज इक्वल टू 2 बाई एन इन वन राउंड इन वन रेवोल्यूशन द एंट कवर्स 2 पाई रेडियंस। Therefore, it has made 10 revolutions to cover 25 regions. यह आपका अपना पहला आंसर। क्या क्वेश्चन था? Calculate the number of revolutions made by the ant in 10 seconds. 10 सेकंड में कितने चक्कर मारा है इंट ने, 10 सेकंड में 10 चक्कर मार लिया, तो 1 सेकंड का 1 चक्कर नहीं है। पहले ऐसा मत सोचना कि 1 सेकंड में 1 चक्कर, 2 सेकंड में 2 चक्कर, 3 सेकंड में 3 चक्कर, ऐसा नहीं है। यहाँ क्या है, एक्सेलरेशन आ रहा है, मतलब वेलोसिटी इज नॉट कांस्टेंट। अगर एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट रहती तो हम बोलते थे कि ठीक है 1 सेकंड में 1 चक्कर, 2 सेकंड में 2 चक्कर, 3 सेकंड में 3 चक्कर, ऐसा नहीं है। एंगुलर वेलोसिटी बढ़ती जा रही है, टोटल मिलाकर 10 सेकंड में उसने 10 चक्कर मार लिया। पहले शुरू शुरू में चक्कर ही नहीं मारा और बाद में पूरे फास्ट चक्कर मार के 10 कर लिया उसने जल्दी से। तो बात समझ में आ गई, नोट डाउन करो इसको, ये यहाँ का हटाता हूँ मैं अपन को। आई होप ये फॉर्मूले आपके याद रहेंगे।
अब यहाँ सॉल्व करेंगे। सी सेकंड पार्ट क्या बोल रहे हैं, कैलकुलेट द नंबर ऑफ रेवोल्यूशन मेड बाय द एंट्री दिस 10 सेकंड्स एंड द टाइम टेकन बाय टू कंप्लीट फर्स्ट रेवोल्यूशन। पहला रेवोल्यूशन कंप्लीट करने कितने सेकंड लगे होंगे, कितने सेकंड लगे, लेट अस सी कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे हम। पहला रेवोल्यूशन करने के लिए कितने सेकंड लगे, मुझे ये बताओ कि जब उसने पहला रेवोल्यूशन कंप्लीट किया तो कितने डिग्री घुमा होगा। पहला रेवोल्यूशन जब कंप्लीट किया एंट ने तो कितने डिग्री घुमा, 360 डिग्री, मतलब रेडियन में कितना घुमा, 2 पाई। तो हम कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, थीटा वाला, सेकंड वाला। अगेन थीटा इज इक्वल टू ओमेगा 1 टी प्लस हाफ अल्फा टी स्क्वायर, यही वाला लगा रहे हैं, ठीक है। इन फर्स्ट रेवोल्यूशन थीटा इज इक्वल टू 2 पाई रेडियंस। पहले रेवोल्यूशन में कितना चक्कर घूमा हुआ, 2 पाई रेडियन, तो यहाँ क्या लिखेंगे, 2 पाई, अरे इधर सॉल्व करने के बाद 2 पाई। इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी कितनी थी उसकी, 0, ये देखो 0, इनटू टाइम कितना, क्या बोल रही है, टाइम टेकन इनटू, अच्छा वो तो फाइंड करना है हमको फर्स्ट रेवोल्यूशन का टाइम t1। कन्फ्यूजन लगे तो अलग से मुझे पूछना व्हाट्सएप करके, मेरा होलसेल ठेका है आपको एक एक चीज हर चीज समझा के देने का, जहां डाउट आ रहा बिंदास में बेझिझक पूछना। 2 पाई ओमेगा 1 t1 का मतलब क्या है, टाइम टेकन टू कंप्लीट, यहां लिख दूं वेयर t1 इज टाइम टेकन टू कंप्लीट 1 रेवोल्यूशन। T1 का मतलब क्या है, टाइम टेकन टू कंप्लीट 1 रेवोल्यूशन, एक रेवोल्यूशन के लिए कितना टाइम लिया, तो एक रेवोल्यूशन का एंगल कितना चला, 2 पाई। एंगुलर वेलोसिटी कितनी थी शुरू में एकदम 0, ठीक है, T1 प्लस हाफ इंटू अल्फा कितना लाया हमने देखा, अल्फा की फायदा हो गया कि नहीं, अल्फा फाइंड करके बार बार काम आ रहा है, 0.4 पाई इंटू T1 स्क्वायर, टाइम ही तो हमको फाइंड करना है। चलो बताओ क्या होगा, this will be 2 pi is equal to 0 plus half into 0.4 pi यानी 0.2 pi into t1 square, 2 pi is equal to 0.2 pi into t1 square, तब t1 square is equal to क्या हो जाएंगे, T1 square is equal to जाएगा 2 pi upon 0.2 pi, मतलब 0.2 pi है ये, कितने का difference आ रहा है, pi pi cancel, 2 upon 0.2, तो T1 square is 10, so T1 is root 10 seconds, इतना time लगेगा, और root 10 को करें तो 3 something आएगा वो, 3.131 या 3.4 समथिंग ऐसा कुछ आएगा, तो टाइम कितना लगा, √10 सेकंड। सो देयरफॉर यहां लिख देंगे, देयरफॉर द एंट टुक √10 सेकंड्स टू कंप्लीट द फर्स्ट रेवोल्यूशन। यानी देखो पहला चक्कर मारने उसको 3 something seconds लग गए, √10 यानी 3 something, तो क्योंकि पहले वो धीरे धीरे घूम रहा था इसलिए 3 something seconds लग गए, 3 seconds समझ लो उसको, 3 seconds में पहला चक्कर मारा उसने यानी धीरे धीरे चला, और लास्ट वाले चक्कर में फास्ट में मारा होगा क्योंकि आखिरी में उसकी स्पीड बढ़ गई थी क्योंकि उसमें एंगुलर एक्सेलरेशन आ गया, ठीक है। अब देखते हैं क्या है, एंड द लास्ट रेवोल्यूशन, लास्ट रेवोल्यूशन के लिए उसने कितना टाइम लिया होगा, लास्ट रेवोल्यूशन यानी 10वां चक्कर मारने के लिए, एक चक्कर मारने के लिए कितना, एक ही चक्कर, कौन सा वाला, 10th वाला, लास्ट एक चक्कर मारने के लिए। तो देखो अपने पास ये टाइम दिया हुआ है, कितने सेकंड तक घुमा हो, 10 सेकंड तक, 10 सेकंड में से पहला चक्कर मारने कितने सेकंड लगे, √10 यानी 3 something seconds लगे। तो अपन एक काम कर लेते, अपन ये पता कर लेते कि आउट ऑफ 10 सेकंड्स 10 चक्कर मारने के लिए उसको 10 सेकंड लगे, तो
9 सेकंड मारने के लिए कितने चक्कर लगे ये पता कर लेंगे, उस पर से हमको ये मालूम पड़ जाएगा कि 10th वाला कितने सेकंड में हुआ होगा। देखो मैं समझाता हूँ, ये हटाओ क्या ये वाला, वीडियो पॉज करके नोट कर लो जल्दी से, वीडियो पॉज करके नोट डाउन कर लो जल्दी, स्क्रीनशॉट ले लो या तो, चलो ये हटाता हूँ। अब मैं देखो यहाँ क्या लिख रहा हूँ, एम देखो मेरा क्या है, टाइम टेकन टू कंप्लीट लास्ट वन रेवोल्यूशन, लास्ट वन रेवोल्यूशन यानी 10th रेवोल्यूशन इज इक्वल टू 10 seconds, पूरे रेवोल्यूशन के लिए कितना टाइम लिया उसने, 10 seconds लिया था, ऐसे लिख के बताओ इसको आपको, मैं टाइम टेकन टू कंप्लीट लास्ट वन रेवोल्यूशन, 10th रेवोल्यूशन है वो, तो लास्ट वन लिखो या 10th रेवोल्यूशन लिखो, लास्ट वन रेवोल्यूशन लिखते हैं, इज इक्वल टू टोटल टाइम टेकन टू कंप्लीट 10 revolutions, time taken to complete 10 revolutions minus time taken complete 9 revolutions, देखो फॉर्मूला क्या बता, टाइम टेकन टू कंप्लीट 10 revolution, टाइम टेकन टू कंप्लीट लास्ट वन revolution, लास्ट वन यानी दैट इज 10th revolution। एक चीज एक्सप्लेन करके लिख रहा हूं मैं ताकि आपको और इजियर आसानी से समझ में आए, टाइम टेकन टू कंप्लीट लास्ट वन रेवोल्यूशन, 10वां चक्कर लगने कितना टाइम लगा तो हमको कैसे पता चलेगा, 10 पूरे चक्कर करने कितना टाइम लगा और 9 चक्कर करने कितना टाइम लगा माइनस कर लेंगे तो लास्ट का कितना टाइम लगा वो पता चल जाएगा, ठीक है। नाउ अब टाइम टेकन टू कंप्लीट 10 रेवोल्यूशंस is equal to 10 seconds, 10 seconds, और ये हमको कैसे मालूम, it is given, time taken to complete 10 revolutions is equal to 10 seconds given है, अब इट्स now time taken to complete 9 revolutions ये फाइंड करना है हमको, टाइम टेकन टू कंप्लीट 9 रेवोल्यूशंस, इसके लिए कैसे पता चलेगा, एक रेवोल्यूशन में कितना एंगल चलता है 2π, तो 9 रेवोल्यूशन में कितना एंगल चलेगा 9 into 2π, फॉर्मूला क्या लगाएंगे पहले ये लिख लेते हैं हम, थीटा इज इक्वल टू ओमेगा 1t प्लस हाफ अल्फा टी स्क्वायर, वही फॉर्मूला बार बार वही वाला, अब यहाँ टाइम कितना लिख रहे हैं हम 9 revolutions के लिए कितना टाइम, तो एंगल कितना लगेगा 9 revolutions के लिए 9 into 2π is equal to omega 1 0 into time t9, what is t9, time taken to complete 9 revolutions, यहाँ लिखता हूँ t9 का मतलब है time taken to complete 9 revolutions and theta is equal to 9 into 2π का मतलब है angle covered in 9 revolutions, 9 revolutions में इतना angle cover हो रहा, confused तो नहीं हो रहे, ये देखो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट सबसे पहले हमने पता कर लिए
तो आया 20 पाई रेडियन, एक चक्कर में 2 पाई होता तो 20 पाई कितने चक्कर में होगा 10, तो इससे पता चला उसने कितने चक्कर मारा 10 चक्कर मारा। और पहला चक्कर मारने के लिए उसको कितना टाइम लगा, पहला चक्कर मारने के लिए √10 सेकंड लगा। अब नाइन्थ वाला चक्कर मारने के लिए कितना टाइम लगा, तो वैसे उस जैसा ही फॉर्मूला यहाँ फिर से लिखे, पहला चक्कर मारने के लिए T1 याद आए, और नौ चक्कर मारने के लिए कितना टाइम लगेगा, तो T9 लिख रहे हो अपन यहाँ, प्लस हाफ इंटू अल्फा की वैल्यू डाल देते, अल्फा की वैल्यू 0.4 पाई इंटू T9 स्क्वायर, ये हो गया। अब इसको सॉल्व करते हैं तो 9 इंटू ये 18 पाई हो गया, 18 पाई इज इक्वल टू, ये तो जीरो ही हो गया, ये तो जीरो ही हो गया। फिर क्या बचा, ये 0.2 पाई इंटू T9 स्क्वायर, ठीक है, 0.2 पाई इंटू T9 स्क्वायर। इसको इधर नीचे भेज देते 0.2 पाई को, कैलकुलेशन काम करूँ मैं बाजू में इधर करता हूँ, 18 पाई अपॉन 0.2 पाई इज इक्वल टू T9 स्क्वायर हो गया, ओमेगा 1 जीरो ही था वैसे भी, T9 प्लस हाफ अल्फा 0.4 पाई है अपना, है ना, एंड T9 स्क्वायर लेट अस से पाई पाई कैंसिल हो जाएगा और बचेगा T9 स्क्वायर इज इक्वल टू 18 अपॉन 0.2 यानी 180 बाय 2 यानी 90। T9 स्क्वायर है तो T9 इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, √90 एंड √90 यानी कितना, 9 9 81 9 point something एंड दिस इज T9 इज √90 है तो दिस विल बी √9.49 seconds T9। ये करके देख लेना आप लोग कि मेरा अंदाजा आ रहा है कि 9.49 के आसपास आता है, ये एक बार कर लेना, हो सकता कम ज्यादा हो। फिर अब देखो 9 रेवोल्यूशन करने कितना टाइम लगा, 9.49 सेकंड, और 10 रेवोल्यूशन करने कितना टाइम लगा, 10 सेकंड। तो इसमें इसमें लिख देंगे अपन टाइम टेकन टू कंप्लीट 1 लास्ट रेवोल्यूशन इज इक्वल टू, क्या फॉर्मूला बनाया था हमने, टाइम टेकन टू कंप्लीट 10 रेवोल्यूशन, 10 रेवोल्यूशन कितने सेकंड में हुए थे, 10 सेकंड में हुए थे, माइनस 9 रेवोल्यूशन कितने सेकंड में हुए, 9.49 सेकंड में हुए, तो कितने सेकंड बच गए, 0.51 सेकंड। देखो पहला चक्कर करने कितना टाइम लगा, 3 point something seconds, √10 यानी 3 point something seconds लगे पहला चक्कर कंप्लीट करने के लिए, और लास्ट चक्कर कंप्लीट करने के लिए सिर्फ 0.5 सेकंड लगे, क्यों, क्योंकि एंगुलर वेलोसिटी बढ़ रही है, एक्सेलरेशन आ रहा है, एंगुलर एक्सेलरेशन, ठीक है। तो ये हो गया टाइम टेकन टू कंप्लीट 1 last revolution, दिस इज 0.5 seconds। नोट डाउन कर लो, वीडियो पॉज कर लो और नोट डाउन कर लो, जल्दी से वीडियो पॉज करके नोट कर लो, फिर मैं सेकंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, हम क्वेश्चन नंबर 13 को देखेंगे। फिर वीडियो पॉज करके नोट कर लो, सी द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 न्यूमेरिकल क्वेश्चन है। कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन बिटवीन अ कॉइन एंड अ ग्रामोफोन डिस्क इज 0.5। एक ग्रामोफोन डिस्क यानी अपनी सीडी डीवीडी समझ लो, पुराने जमाने में बड़ा आता था डीवीडी बड़ा आता था, और वो भोपू जैसा ग्रामोफोन आता था, उसको फोनोग्राम भी बोलते थे। सो ग्रामोफोन डिस्क है यानी सीडी या डीवीडी है समझो, बड़ी एक ऐसी सीडी या डीवीडी है, और इसके ऊपर यहाँ पर एक कॉइन रखा हुआ है, 5 रुपए 10 रुपए का कुछ सिक्का रखा हुआ है कॉइन, ठीक है, एक सीडी डीवीडी है उसके ऊपर कॉइन रखा है, सीडी घूम रही है गोल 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 गोल, सीडी घूम रही है और कॉइन उसके ऊपर एक ही जगह रखा हुआ है, तो कॉइन भी स्लिप हो रहा है, फ्रिक्शन हो रहा है दोनों के बीच में,
तो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कितना है? कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन बिटवीन देम इज म्यू इज इक्वल टू 0.5. कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन बिटवीन अ कॉइन एंड ग्रैमोफोन डिस्क इज 0.5. डिस्क गोल गोल घूम रहा है, गाना चल रहा है मुकेश कुमार का, और ये कॉइन उसके ऊपर रखा हुआ है, तो कॉइन और उसमें फ्रिक्शन हो रहा है, घिस रहा है, कॉइन वहीं पर रखा हुआ है और डिस्क गोल गोल घूम रहा है, ठीक है. इनिशियली द सेंटर ऑफ द कॉइन इज 5 सेंटीमीटर अवे फ्रॉम द सेंटर ऑफ द डिस्क. डिस्क का सेंटर ये वाला, डिस्क के सेंटर और कॉइन के सेंटर में कितना डिस्टेंस है? तो 5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस है. वैसे डिस्क की रेडियस आगे बताई है, डिस्क की रेडियस है 8 सेंटीमीटर, लेकिन अभी जो कॉइन है वो कहाँ पर है? इट इज एट अ डिस्टेंस ऑफ 5 सेंटीमीटर फ्रॉम द सेंटर ऑफ द डिस्क. यानी रेडियस कितनी लेंगे हम? रेडियस मतलब वो जो कॉइन है, ये जो गोल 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 घूम रहा है, सर्कल कंप्लीट कर रहा है, ठीक है, डिस्क गोल घूम रहा है, कॉइन रुका है, तो आर कितना है? पाई सेंटीमीटर. एसआई यूनिट्स में कन्वर्ट कर लेंगे, पाई इनटू 10^-2 मीटर. आपको मालूम है सेंटीमीटर को मीटर करें तो 10^-2 से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, ठीक है. 1 मीटर इज इक्वल टू 100 सेंटीमीटर. तो ये हो गया आर अवे फ्रॉम द सेंटर ऑफ द डिस्क. एट व्हाट फ्रीक्वेंसी विल इट स्टार्ट स्लिपिंग फ्रॉम देयर? फ्रीक्वेंसी एन, कितनी फ्रीक्वेंसी पर डिस्क, कितने फ्रीक्वेंसी, कितने रोटेशन पर सेकंड डिस्क ने करना चाहिए कि ये कॉइन यहाँ से स्लिप हो जाएगा? क्योंकि जब डिस्क बहुत फास्ट घूमेगा तो ऐसा घूमेगा वो कॉइन को उठा के फेंक देगा. पहले डिस्क और कॉइन में फ्रिक्शन है, चिपका हुआ है, तो डिस्क घूम रहा है तो कॉइन को भी लेके घूम रहा है, कॉइन भी घूम रहा है. लेकिन अगर डिस्क अगर फास्ट हो गया तो क्या होगा? कॉइन को फेंक देगा. तो कितनी फ्रीक्वेंसी से डिस्क ने घूमना चाहिए ताकि कॉइन फेंक दिया जाए? इसी को हम ऐसा इमेजिन कर सकते हैं, सीलिंग फैन है, सीलिंग फैन के एक ब्लेड पे 5 रुपए का कॉइन रख दिया हमने और फैन को एकदम धीरे धीरे चला रहे, तो जब फैन धीरे धीरे चलेगा तो क्या होगा? कॉइन फैन के ब्लेड पर रखा रहेगा, लेकिन जैसे ही हम रेगुलेटर से फैन का स्पीड बढ़ा देंगे तो फैन फास्ट में घूमेगा तो कॉइन उड़ जाएगा. तो कितने रोटेशन पर सेकंड करना चाहिए? पहले क्या हो रहा है मालूम है, डिस्क गोल घूम रहा है और डिस्क के साथ साथ कॉइन भी गोल घूम रहा है, कॉइन भी सर्कल घूम रहा है. लेकिन अगर डिस्क बहुत ही ज्यादा फास्ट में रोटेट होने लग जाए तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण ये कॉइन फेंक दिया जाएगा. तो कितने चक्कर, कितनी फ्रीक्वेंसी होना चाहिए डिस्क की ताकि वो कॉइन उड़ जाए वहां से, ठीक है. तो चलो सॉल्व करते हैं. अब आपको मालूम है फ्रिक्शन के लिए एक ही फॉर्मूला हमारा खास फेमस फॉर्मूला है, v इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ म्यू आर जी. ऐसा डेरिवेशन हम सॉल्व कर चुके हैं. अगर फिर आप पूछते हो कि सर ये कहाँ से आया, तो मैं बोलूंगा हियर सेंट्रीपेटल फोर्स इज प्रोवाइडेड बाय फ्रिक्शनल फोर्स. सेंट्रीपेटल फोर्स इज इक्वल टू फोर्स ऑफ फ्रिक्शन. फोर्स ऑफ फ्रिक्शन कितना रहता? तो म्यू एम जी रहता. अब इसका प्रूफ पूछेंगे तो फिर और लंबी कहानी हो जाएगी, ये कहाँ से आया, फिर वो नॉर्मल रिएक्शन से वेट और सब समझाना पड़ेगा. इसीलिए जिसको न्यूमेरिकल्स अच्छे से समझता है उसकी थियरी क्लियर होना चाहिए. तो एमएम विल गेट कैंसल्ड और ये बचेगा वी स्क्वायर इज इक्वल टू म्यू आर जी और वी इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ मुर्गी, है ना. जब अपने पढ़े थे तब मैंने बोला था वी इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ म्यू आर जी मुर्गी. हालांकि हमको फॉर्मूला क्या, हमको क्या लाना है, फ्रीक्वेंसी लाना है. तो फ्रीक्वेंसी लाने के लिए हमको क्या चाहिए? हमको चाहिए ओमेगा, क्योंकि थोड़ी देर पहले मैंने बताया ओमेगा इज इक्वल टू 2πn होता है. तो अब यहाँ v की जगह क्या लिख लेते हैं, r इंटू ओमेगा लिख लेते हैं. क्या आपको मालूम है v इज इक्वल टू r इंटू ओमेगा होता है? यहाँ लिख लेते सिंस v इज इक्वल टू r इंटू ओमेगा. बार बार आया इस चैप्टर में, आ चुका है, आपको मालूम है v इज इक्वल टू r इंटू ओमेगा. ओमेगा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? ये होगा म्यू आर जी और ये r चला जाएगा नीचे, ठीक है. अब ये आर भी रूट में जाना चाहता तो क्या बनेगा? वो इज इक्वल टू म्यू आर जी अपॉन रूट में उसको आर स्क्वायर बनना पड़ेगा. आप सबको एक ही रूट में रख लेते हैं. ये सब समझाने के लिए इतनी स्टेप्स लिख रहा हूँ मैं, वरना इतना इतना लिखने की जरूरत नहीं होती है. म्यू आर जी अपॉन आर स्क्वायर सिंगल रूट में डाल दिए. अब क्या हो जाएगा? ओमेगा की जगह मैं लिख रहा हूँ 2πn इज इक्वल टू, यहाँ क्या बचता है देखो, आर स्क्वायर और आर है तो क्या हो जाएगा? म्यू जी अपॉन आर, म्यू जी अपॉन आर, ठीक है. और हमको फाइंड क्या करना है? एन.
अब एन फाइंड करने के लिए चलो वैल्यूज पुट कर देते, 2 पाई एन हमको फाइंड करना है, स्क्वायर रूट ऑफ म्यू की वैल्यू कितनी है 0.5 इंटू जी की वैल्यू कितनी लेने बोले, वहां देखो पाई स्क्वायर, जी की वैल्यू पाई स्क्वायर मीटर पर सेकंड स्क्वायर बोले, मतलब ये क्या है ऐसा यूनिट है, इसीलिए हमने क्या किया आर से पाई सेंटीमीटर दिया था आर, तो हमने उसको पाई में कन्वर्ट कर लिए, हमने उसको ऐसा यूनिट में कन्वर्ट किए क्योंकि जी की वैल्यू काय में दी है उन्होंने मीटर पर सेकंड स्क्वायर में, इसलिए आर भी काय में चाहिए मीटर में चाहिए ऐसा यूनिट में चाहिए, तो ये हो जाएगा पाई इंटू 10^-2 मीटर। ठीक है, अब क्या करेंगे, एक पाई कैंसिल हो जाएगा, ये पाई कैंसिल, ये नीचे का पाई, दिस विल बी 2 पाई एन इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ 0.5 इंटू पाई इंटू 10^2, नीचे माइनस टू ऊपर जाएगा तो 10^2 हो जाएगा, दिस विल बी 2 पाई एन इज इक्वल टू 0.5 इंटू 100 50 पाई, स्क्वेरिंग बोथ साइड्स कर देते, स्क्वेरिंग बोथ साइड्स करना ठीक रहेगा कि तो 25 इंटू 2 कर दिए तो 5 बाहर आ जाता, 5√2 रूट पाई रह जाएंगे, लेकिन पाई को उड़ाना है हमको तो स्क्वेयरिंग कर देंगे, 4 पाई स्क्वायर एन स्क्वायर इज इक्वल टू 50 इंटू पाई, पाई एक कैंसिल हो गया वैसे, अरे पाई बचता ही तो है, एन स्क्वायर इज इक्वल टू क्या होगा, एन स्क्वायर इज इक्वल टू 50 अपॉन 4 पाई, एन स्क्वायर इज इक्वल टू 50 अपॉन 4 पाई, इसको ऐसा लिख सकते 25 अपॉन 25 इंटू 2 अपॉन 4 पाई, एन स्क्वायर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, इसको कैंसिल कर लेते हैं, हो जाएगा 2 25 अपॉन 2 पाई, डायरेक्ट यहाँ से भी कर सकते थे 25 अपॉन 25 अपॉन 2 पाई, काट टूट करने की जरूरत नहीं है वैसे, तो इतना डायरेक्टली राइट एन स्क्वायर इज इक्वल टू 25 अपॉन 2 पाई। ठीक है, टेकिंग स्क्वायर रूट ले लेते, तो ये हो जाएगा एन इज इक्वल टू 5 अपॉन √2 इंटू √3 √π, एन इज इक्वल टू 5 अपॉन √2 √2 का वैल्यू होता है 1.414 इंटू √π यानी √3.14, एन इज इक्वल टू 5 अपॉन 1.414 इंटू 3.14 का रूट, 3.14 का रूट इज 1.77। कुछ वैल्यूज हमेशा के लिए याद रख लेना, रूट पूरे फिजिक्स में कई बार आएगा, √3.14 कई बार आएगा पूरे फिजिक्स सिलेबस में, तो इसीलिए उसका रूट याद ही रख लेंगे हम कि 1.77 होता है। अब इसको सॉल्व करना है n इज इक्वल टू, तो ये सॉल्व करने के बाद हमको मिलता है 1.99 हर्ट्ज, ये 1.99 हर्ट्ज है, मैंने पहले से सॉल्व कर लिया है एक्चुअली, क्योंकि आपको सॉल्व करके दिखाने से पहले एक बार मैंने रफ कॉपी पे सॉल्व कर लिया है, तो ये आता है 1.99 हर्ट्ज, और हमारी टेक्स्ट बुक में आंसर क्या दिया हुआ है 2.5 हर्ट्ज, हमारी यहाँ हर्ट्ज की जगह में लिख देता हूँ टेक्स्ट बुक के जैसा रेवोल्यूशन पर सेकेंड, और हमारी टेक्स्ट बुक में क्या दिया है मालूम है, अपनी टेक्स्ट बुक में दिया है 2.5 रेवोल्यूशन पर सेकेंड, तो टेक्स्ट बुक का आंसर रॉन्ग। याद है 11 में भी ऐसे मजा आता था, अपन बहुत मेहनत से सॉल्व करते थे और फिर बाद में पता चलता था अपना आंसर कुछ और ही आ रहा है, टेक्स्ट बुक में कुछ और ही दिया है, फिर पता चलता था कि अपने तो कई स्टेप गलत नहीं हुई, आखिर में टेक्स्ट बुक ही रॉन्ग है। तो यहाँ पर भी वही कमाल की बात हुई है कि हमारी टेक्स्ट बुक ने आंसर गलत दिया है। हाँ, अगर टेक्स्ट बुक वाला आंसर लाना है, अगर आपको टेक्स्ट बुक वाला आंसर लाना है, तो ये जो रेडियस है, ये जो कॉइन है, ये 5 सेंटीमीटर दूर नहीं 2 सेंटीमीटर दूर रखना पड़ेगा। अगर आपको टेक्स्ट बुक वाला आंसर लाना है तो क्वेश्चन में यहाँ 5 सेंटीमीटर जो दिया ना उन्होंने, ये 5 सेंटीमीटर इसकी जगह 2 सेंटीमीटर लिख दो, तो आपका आंसर टेक्स्ट बुक जैसा आ जाएगा।
तो वो आपकी मर्जी है, आप चाहे तो यहाँ 2 सेंटीमीटर रख के सॉल्व करके लो, पाई की जगह 2 × 10⁻²⁻² मीटर कर दो, तो आपका आंसर बराबर टेक्स्ट बुक के जैसा आ जाएगा, और या तो फिर उसको पाई रहने दो, आंसर थोड़ा डिफरेंट आएगा। ठीक है, अब बाद में क्या पूछा सेकंड पार्ट, बाय व्हाट फैक्टर विल द आंसर चेंज इफ द कॉइन इज ऑलमोस्ट एट द लिमिट। अच्छा, मतलब फ्रीक्वेंसी ये N1 लेंगे हम, ये N1 वाली फ्रीक्वेंसी है, पहली फ्रीक्वेंसी है, यानी कितना रोटेशन पर सेकंड, कितना रेवोल्यूशन पर सेकंड करेगा अगर कॉइन, तो वो फेंक दिया जाएगा, डिस्क कितने रोटेशन पर सेकंड घूमेगा कि कॉइन यहां से फेंक दिया जाए, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स उसको उड़ा दे। और सेकंड केस में क्या बोला, बाय व्हाट फैक्टर विल द आंसर चेंज इफ द कॉइन वर एट द रिम। कॉइन अगर रिम पर रहता था, समझो ये यहां सेंटर ऑफ द कॉइन एकदम किनारी पर है, तो सेंटर ऑफ द कॉइन और सेंटर ऑफ द डिस्क के बीच का डिस्टेंस कितना हो गया, 8 सेंटीमीटर हो गया, समझ गए। एक ही क्वेश्चन में दो दो क्वेश्चन दिए, अभी जितना जैसे स्टेप्स अभी सॉल्व किए अपन ने, क्या लेकर R = π cm लिए, अभी पूरी वैसी स्टेप सॉल्व करना, R = 8 cm लेंगे। पहले कॉइन कहाँ था, 5 सेंटीमीटर दूर था, अब कॉइन कहाँ पर है, 8 सेंटीमीटर दूर। तो ये बोल रहे हैं कि कितने फैक्टर से चेंज आएगा, फैक्टर रहना रेशियो लेंगे हम, कितना रेशियो बदलेगा, इसका आंसर आया 1.99 और इसका भी कुछ आंसर आ ही जाएगा, 8 रख देंगे तो देखते हैं कितना आता है। पहले वीडियो पॉज करके नोट कर लो, फॉर्मूला विल रिमेन द सेम, सिर्फ हमको क्या करना है मालूम है, देखो ये स्टेप भी सेम रहेंगे, ये भी सेम रहेंगे, ये सब यहाँ तक सब सेम रहेगा, सिर्फ यहाँ से हम चेंज कर देंगे। आर की वैल्यू हमने क्या रखे थे, 5 × 10⁻²⁻² मीटर, अब हम क्या रखेंगे, 8 × 10⁻²⁻² मीटर, और आगे सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो चलो वीडियो पॉज करके नोट डाउन कर लो, मैं मिटाता हूँ यहाँ से। सो दिस इज R = R, अरे R1 R2 रख देते थे तो और अच्छा होता था, अब मैं इसको N2 नाम डाल देंगे, 2 πN2 2 πN2, और ये हो जाएगा 8 × 10⁻²⁻². दिस इज R1, और ये वाला R जो है हम ऐसा R लेते हैं, ये वाला R 8 सेंटीमीटर, मतलब 8 × 10⁻²⁻² मीटर। बस अब करना है सॉल्व इसको, इज इक्वल टू, चलो क्या करते हैं, अब ये हो जाएगा 8 और 0.5, इसको ऊपर बढ़ा देते पहले,